लगातार खांसी आ रही है, इसे हल्के में मत लीजिए, यह टीबी भी हो सकता है। नमस्कार, आज हम बात करेंगे टीबी यानी कि ट्यूबरकुलोसिस के बारे में। यह एक गंभीर बीमारी है, यह फेफड़ों की गंभीर बीमारी है और वही ज़्यादातर फेफड़ों को प्रभावित करती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसका इलाज उपलब्ध है और इसके कुछ लक्षण हैं, जैसे 2 हफ्ते से ज़्यादा से खांसी, बलगम में खून आना, वजन कम होना, कमज़ोरी और हल्का बुखार रहना। अगर ये लक्षण लगें या दिखें तो फिर हमें तुरंत टीबी की जांच करानी चाहिए। टीबी की जांच सरकारी अस्पतालों में मुफ्त उपलब्ध है। हम बिना किसी रुपए को पे किए अपनी टीबी की जांच, ट्यूबरकुलोसिस की जांच करा सकते हैं। और टीबी ना खांसने और छींकने से फैल सकती है। जब कोई व्यक्ति या मरीज खांसता है या छींकता है तो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स हवा में फैलते हैं। इसलिए ऐसे लोग को जिनको बहुत ज़्यादा खांसी आती है या छींक आती है या नहीं भी आती बहुत ज़्यादा, तो छींकना या खांसना साइड से चाहिए। और जिसको टीबी का प्रॉब्लम है उन्हें तो पक्का मास्क लगाना चाहिए, जिससे कि वो इन्फेक्शन और लोग में ना फैले। ये जिम्मेदारी होती है हमारी। या फिर अपने मुंह को ढककर रखना चाहिए। खांसने का भी एक तरीका होता है। जनरली हम देखते हैं ऐसे हम खांसते हैं, ये गलत है। ये भी गलत है। अगर हम मास्क नहीं लगाए हुए हैं और कभी हमें खांसी आ जाती तो उसका सबसे अच्छा तरीका है ऐसे खांस लिया सामने वाले को भी, और सामने वाले के सामने से हट के इस तरह से जिससे कि हमको जो प्रॉब्लम है, हम सफ़र कर रहे हैं, ठीक है, किसी और को ये प्रॉब्लम ना हो। अच्छा, ये जांच सरकारी अस्पताल में मैंने आपको बताया फ्री होती है। उसके बाद इसकी दवाई भी सरकारी अस्पताल से फ्री मिलती है। ऐसा ना सोचना कि दवाई है सरकारी अस्पताल की है, बहुत हल्की दवाई होगी, बेकार दवाई होगी। नहीं, एकदम ब्रांडेड, बहुत ही टॉप क्वालिटी की मेडिसिन होती है। ये सरकार स्पेशली इस पे रुपया खर्च करती है। अभी यही सरकार नहीं, मतलब पुरानी सरकारों से ही करते चले आ रहे हैं। तो बहुत ही ब्रांडेड मेडिसिन होती है और सभी सरकार किसी की भी रहे, मतलब टीबी की दवा सरकारी अस्पताल में मुफ्त मिलती है और एकदम ब्रांडेड मेडिसिन होती है वो। समय पर इसको दवाई को समय पर लेना बहुत ज़रूरी होता है। और इसमें एक बहुत ही ध्यान देने वाली बात है कि टीबी की दवाई को ना बीच में नहीं छोड़ना चाहिए। दवा को बीच में छोड़ना बहुत खतरनाक है। पूरा कोर्स करना बहुत ज़रूरी होता है। समय पर जांच, पूरा इलाज और सही सावधानी, यही टीबी से बचने का सही तरीका है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमसे जुड़ सकते हैं, हमें फॉलो कर सकते हैं। बाकी आपको अगर इसके संबंधित कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। मुझे आपको आंसर करने में खुशी होगी। थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।